टाइम ना मरी में कंडीशन बहुत ख़राब है। 16 लोग मर गए हैं ऑक्सीजन की कमी की वजह से। कोई रेस्क्यू कोई बंदा कोई भी नहीं आ रहा। ये गाड़ी में 4 भाई ये भी ऑक्सीजन की कमी की वजह से मर गए हैं। देखें चारों मरे हुए हैं। अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे। तो प्लीज रहम करे। अगर हमारा मैसेज गवर्नमेंट तक जाता है इधर करो यार भाई, किसी तरीके से गवर्नमेंट तक मैसेज जाता है इधर कोई हेल्प भेजें, कोई फौज भेजें, कोई इधर हेल्प के लिए एक बंदों को भेजें। 16 लोग मर गए, ये 4 लोग भी गाड़ी के अंदर मर गए। प्लीज हेल्प के लिए किसी को भेजें।